हाय दोस्तों, आज मैं बताऊंगा कुछ ऐसा काज। आपका नाम का रिंगटोन कैसे होते हैं, यानी कि नेम रिंगटोन कैसे डालेंगे आप। पहले आप क्रोमैक्स में जाओ। क्रोमैक्स उसके बाद आप सर्च बार में सर्च करो। सर्च बार में क्लिक करके लिखो, एक मिनट दोस्तों, क्लिक करके लिखो FDMR लिखकर मैं एक नाम लिखूंगा। मेरा नाम नहीं और एक नाम लिखूंगा। मैं देख कर बताऊंगा, आप किसी की भी नाम पर लगा सकते हो। जैसे KOMRUL कमरुल, QE, ये सर्च करना आप। उसके बाद दो नंबर ऑप्शन में क्लिक करना। उसके बाद आप यहाँ पर जाना, यहाँ पर डाउनलोड पर क्लिक करना। क्लिक करके आप मिस्टर कमरुल, प्लीज पिक अप द फोन। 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 देखा आपने कि ऐसे किसी का भी नाम लगा सकते हैं। उसके बाद यहाँ मारो, ये तीन बिंदु है, तीन बिंदु के मारो और क्लिक करके बाद डाउनलोड है, आप डाउनलोड में मारो ऐसे, तो ये डाउनलोड हो रहा है। आप देखो, ये डाउनलोड हो गया। आप मिस्टर कमरुल, प्लीज देखा, ये डाउनलोड हो गया। अब मैं दिखाऊंगा मैक्स प्लेयर में। ये डाउनलोड, ये नहीं डाउनलोड, ये भी नहीं। एक मिनट दोस्तों, तो सबर करना, न्यू डाउनलोड में मारूंगा तो आ गया। ये डाउनलोड हो गया। मिस्टर कमरुल, प्लीज पिक अप द फोन। देखा आपने, ये से डाउनलोड करते हैं। आपका मैक्स प्लेयर में ऑडियो नहीं आता तो ऑडियो नहीं आता तो आप ऐसे करना, यहाँ पर क्लिक करना, तीन बिंदु में सेटिंग में जाना। सेटिंग में जाकर ऑडियो में क्लिक करना। ये ऐसे ताकेगा, आप ऐसे करना, करके बाद ऐसे करना, अब आ जाएगा ऑडियो। ठीक है, तो थैंक यू दोस्तों, मेरे देखने के लिए को बहुत बहुत धन्यवाद। मेरा एक ख्वाहिश है, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को जरूर प्रेस करना, ताकि मैं नए
नए नए वीडियो अपलोड होगा तो तब सबसे पहले आप पड़ जाएगा। बाय बाय दोस्तों, थैंक यू।